Okay, so tell me, what are your doubts? So question number 12. Question number 12. Okay. Anything else? So question number 9. Okay, question number 9. Sorry. 11. 9, 11, 12. Anything else? Okay, I'm going to solve these questions. 9, 11 and 12. Okay, 9, 10, 11 and 12. I'm going to solve it here, okay? Close the door, please. Question number 9. Find the smallest number which when divided by 35, 56 and 91 leaves remainder 7 in each case. Achha, find the smallest number which when divided by, matlab ek number ko mujhe 35, 56 aur 91 se divide karna hai. So 35, 56 and 91 will be the divisor. Okay, if these three numbers are divisors, then the number should be bigger than these three numbers. Ab agar in teenon ka HCF nikalenge hum, to number chota milega hume. तो हमें क्या ढूंढना है, हमें ढूंढना है एलसीएम. लेकिन देखो यहां पे कंडीशन क्या है, द कंडीशन इज इट लीव्स द रिमाइंडर 7 इन ईच केस. ठीक है, सो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, वी विल फाइंड द एलसीएम एंड देन वी विल आई थिंक वी विल लीव्स द रिमाइंडर 7 इन ईच केस. राइट, फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर व्हिच व्हेन डिवाइडेड बाय 35, 56 एंड 91 which leaves the remainder 7 in each case. देखो LCM तो पक्का ढूंढना है, but पहले subtract नहीं करना है, मुझे ऐसा लग रहा है. So we have to add 7 to the LCM. Yes, we have to add, yes, not subtract. So पहले हम लोग LCM निकाल लेते हैं, which when divided by. Okay, so LCM of 35, 56 and 91. LCM of 35, 56 and 91. 35 is 5 sevens are. 56 is 2 into 2 into 2 into 7. 91 is 7 times 13. ठीक है, so LCM में तुम्हें जो भी common है वो एक बार लिखना है. Common is 7. जो भी common नहीं है वो एक बार लिखना है, तो 5 एक बार आएगा. And then 2 times 2 times 2 and then comes 13. Okay, so this will be 35 times 8 times 13. Can anyone tell me what is the LCM? Sir, 3640. 3640. Okay, so this is the LCM. Now, what they are asking is we have to find the smallest number which when divided by 35, 56 and 91 leaves the remainder 7. Now, if you divide 3640, okay, if you divide 3640 by 35 or if you divide 3640 by 56 or by 91, it will be exactly divisible. Kyun exactly divisible? Kyunki 3640 is multiple of these three numbers. ये इनका lowest common multiple है. तो अगर divide किए करेंगे उसको, तो ये remainder तो zero आएगा. लेकिन हमें remainder क्या चाहिए? Seven चाहिए. So if we want the remainder to be seven, that means we have to add seven to this number. अगर ये number को seven से increase कर देंगे और फिर divide करेंगे 35, 56 और 91 से, then we will get the remainder to be seven. So therefore, the number, the required number is equal to 3640
plus 7, which is 3647. So what we are going to, what we did is, we first found the smallest number which is divisible by 35, 56 and 91, which is their LCM. And to get the remainder 7, we increase that smallest number or that lowest common multiple by 7, by adding 7 into it. And 3647 is our final answer. So that is question number 9 for you. Kisko doubt tha isme? Question number 9 mein? Sir, Arunima. Is your doubt cleared now? Yes, sir. Okay, did you note it? Yes, sir. Okay, great. Next question is question number 10. किसका डाउट है ये क्वेश्चन नंबर 10? हु इज दिस? अर्पिता. फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर विच व्हेन इंक्रीज्ड बाय 11 इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 15, 20 एंड 54. अब इसमें सेम चीज करना है लेकिन कुछ एक स्टेप थोड़ा सा अलग है, जस्ट लाइक द प्रीवियस क्वेश्चन. नाउ व्हाट दे आर सेइंग इज फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर. Find the smallest number which when increased by 11, मतलब जब increase करेंगे उस number को तब वो divisible होगा इनसे, मतलब the number must be divisible by these three. अगर ये number इस तीनों से divisible होना चाहिए, इसका मतलब है कि वो number इनका multiple होना चाहिए. But the number should be smallest number, that means it should be the lowest common multiple of 15, 20 and 54. ठीक है, सो 15 के मल्टीपल्स लिखते हैं 3 5 ज़ा, 20 के मल्टीपल्स लिखते हैं 2 2 2 2 5 एंड 54 के 2 3 3 3. ओके, नाउ व्हाट इज कॉमन अमॉन्ग देम, एलसीएम निकालना है मुझे. तो कॉमन क्या क्या है देखो, इसमें 3 है, इसमें 3 नहीं है, इसमें 3 है. ठीक है, सो 3 एक बार लिखेंगे हम लोग. इसके बाद इसमें 5 है, इसमें 5 है. ठीक है, सो विल राइट 5 वंस. ओके, उसके बाद इसमें 2 है और यहाँ भी 2 है. ठीक है, सो 2 एक बार लिखेंगे. अब जो भी मैंने हाईलाइट किया वो तो एक बार लिख दिया, जो कॉमन नहीं है दैट इज नॉन हाईलाइटेड दैट ऑल्सो आई विल मल्टीप्लाई वंस. ठीक है, सो क्या हो जाएगा, 2 2 ज़ा 4, 4 5 ज़ा 20, 20 3 ज़ा 60, 60 3 ज़ा 180, 180 3 ज़ा 540. सो 540 इज देयर एलसीएम. नाउ 540 इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 540 इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय दीज थ्री नंबर. बट वो लोग ने ये नहीं पूछा है, वो लोग ने पूछा है फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर विच व्हेन इंक्रीज्ड बाय 11 बिकम्स एग्जैक्टली डिविजिबल बाय दीज थ्री नंबर. मतलब एक नंबर को 11 से इंक्रीज करके 540 बनाना पड़ेगा. एक नंबर को 11 से इंक्रीज करके 540 बनाना पड़ेगा. आर यू गेटिंग इट? दैट मींस द नंबर इज स्मॉलर देन 540 एंड बाय हाउ मच स्मॉलर, 11. ठीक है, तो मतलब 11 सबट्रैक्ट करना पड़ेगा. सो देयरफॉर द रिक्वायर्ड नंबर, द रिक्वायर्ड नंबर इज इक्वल टू 540 माइनस 11. ठीक है, 540 माइनस 11 कितना होता है, 529. द रिक्वायर्ड नंबर इज 529. नाउ व्हेन यू इंक्रीज 529 बाय 11 इट बिकम्स 540 एंड देन इट बिकम्स एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 15, 20 एंड 54 बिकॉज इट इज देयर एलसीएम. डिड यू अंडरस्टैंड अर्पिता? यस सर. ओके, ग्रेट. So I'm giving reasons also because I know that I can tell you the technique, but without reason or without justification it doesn't make sense. So kabhi bhi hum koi doubt clear karte hain, even apne last Euclid wale do doubt bache hain jisme do nahi ek bacha hai jisme justification nahi mil raha hai. To jab tak mujhe satisfactory answer ya justification nahi milega, I cannot share it with you. Theek hai. नेक्स्ट थिंग, जो लास्ट यस्टरडे का जो वीडियो था, इट वॉज, इट हैड सम इश्यूज, इट हैज़ एको.
ठीक है, तो उसमें कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। जस्ट अ मोमेंट, आज कोई आया तो नहीं है। ओके, आई थिंक एवरीवन इज प्रेजेंट, बट द यस्टरडे वीडियो वॉज नॉट क्लियर बिकॉज इट हैड लॉट ऑफ एको बिकॉज ऑफ सम इश्यू इन माई सिस्टम। आई रिजॉल्व इट टूडे। आज भी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब रिकॉर्ड करना ज़रूरी क्यों है मैं बताता हूँ। बहुत लोग बीच में डिस्कनेक्ट हो जाते हैं इंटरनेट इश्यू की वजह से, ठीक है, तो कभी वो लोग सुन सकते हैं, कभी नहीं सुन सकते हैं, कभी कुछ मिस हो जाता है। दैट्स वाई मेक इट अ पॉइंट दैट आई रिकॉर्ड। व्हेन आई रिकॉर्ड दैट इज देयर फॉर एवर, सो यू कैन व्यू इट अगेन, यू कैन क्लियर योर डाउट्स। ठीक है, इसके लिए मैं रिकॉर्ड करूँगा हमेशा, बट कल के दो वीडियोज़ को मैं डिलीट करूँगा बिकॉज दैट वॉज नॉट रिकॉर्डेड प्रॉपरली। ठीक है, सो आज आज फिर से कोई अगर डाउट है तो हम लोग उसको देख सकते हैं, रिव्यू कर सकते हैं, किसी को भी प्रॉब्लम है तो। नेक्स्ट डाउट इज, आई एम गोइंग टू गो टू क्वेश्चन नंबर 11। किसको डाउट है क्वेश्चन नंबर 11 में? जानवी। फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट्स एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 24, 15 एंड 36। कैन यू टेल मी जानवी विच इज द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट? ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट इज इक्वल टू 9999999। ठीक है, यह है तुम्हारा ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट, बट कंडीशन यह है कि इट शुड बी एग्जैक्टली डिविजिबल बाई दीज थ्री। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पहले एलसीएम निकालेंगे ऑफ 24, 15 एंड 36। आई एम श्योर यू नो हाउ टू फाइंड एलसीएम। ठीक है, कैन यू टेल मी व्हाट इज द एलसीएम? कैन यू टेल मी? सॉरी, ओके, द एलसीएम कम्स आउट टू बी 360। ये मैंने नहीं निकाला जानवी बिकॉज आई थिंक यू नो हाउ टू फाइंड एलसीएम। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो 9999999 ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट है उसको ये एलसीएम से डिवाइड करेंगे। सो 999999 इसको डिवाइड करेंगे 360 से। ठीक है, और इससे निकालेंगे हम लोग रिमाइंडर। ठीक है, आई जस्ट वॉन्ट यू टू गेट द रिमाइंडर जानवी, कैन यू प्लीज डिवाइड एंड गेट द रिमाइंडर जानवी? या चलो हम लोग पूछते हैं किसी को, रिमाइंडर आई है तो डायरेक्टली वी कैन गो अहेड। किसी को आई है रिमाइंडर? ओके, द रिमाइंडर कम्स आउट टू बी 279। तो अब हमें क्या करना है कि हमें पता चला कि ये 24, 15 और 36, ठीक है, जिस नंबर को डिवाइड कर रहे हैं, आई एम सॉरी, फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट एग्जैक्टली डिविजिबल बाय दीज थ्री। अब ये तीनों का जो एलसीएम है वो 360 है, लेकिन 360 999999 को एग्जैक्टली डिवाइड नहीं कर पा रहा है, कुछ रिमाइंडर छोड़ रहा है। इसका मतलब क्या है, रिमाइंडर को मुझे ये नंबर से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। सो 96 टाइम्स ये जो नंबर है उसमें से अगर मैं 279 सब्ट्रैक्ट करूं तो क्या नंबर आता है? 999720। और ये जो नंबर है 999720, ये 360 से डिविजिबल है क्योंकि अब रिमाइंडर जीरो हो गया है, रिमाइंडर को ही मैंने माइनस कर दिया नंबर से, डिवाइजर से, तो रिमाइंडर जीरो हो गया। अगर रिमाइंडर जीरो हो गया तो नंबर एग्जैक्टली डिविजिबल हो गया, किससे? 360 से। और 360 क्या है? 24, 15 और 36 का एलसीएम। मतलब द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट विच इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय ऑल दीज थ्री और देयर एलसीएम, और देयर एलसीएम, ठीक है, इज 999720। दिस इज द ग्रेटेस्ट नंबर विच इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय ऑल दीज थ्री नंबर्स। जानवी, डिड यू अंडरस्टैंड? ऐसा क्वेश्चन हमने कल भी किया था, ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट, सिक्स डिजिट नहीं था वो, फोर डिजिट था।
ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में किसको डाउट है? ओके निहारिका प्लीज सी. If two positive integers p and q are written as p is equal to a square b cube and q is equal to a cube b, where a and b are prime numbers, then verify that LCM of p and q times HCF of p and q is equal to product of p and q. Very easy. पहले तो LCM. ओके सॉरी HCF, HCF पहले होगा तो LCM इजी हो जाएगा. ठीक है, सबसे पहले इसको हम लोग लिखेंगे a a b b b, a टाइम्स b टाइम्स b टाइम्स b, और इसको लिखेंगे a टाइम्स a सॉरी a टाइम्स a टाइम्स b. अब ये क्या है, दीज आर द प्राइम फैक्टर्स ऑफ p एंड q. ठीक है, तो HCF निकालना तो बहुत आसान है. व्हाट इज HCF? HCF इज द कॉमन हाईएस्ट कॉमन फैक्टर. तो क्या क्या कॉमन है, a कॉमन है, फिर से a कॉमन है और एक b कॉमन है. मतलब HCF कितना हो जाएगा निहारिका, a टाइम्स b, दैट इज a स्क्वायर b. ओके नाउ LCM, सो जो कॉमन है उसको एक बार लिखना है a a b, और जो कॉमन नहीं है उसको लिखना है. तो कॉमन क्या नहीं है, b इंटू a. ठीक है, सो इट बिकम्स 1, 2, 3 टाइम्स a क्यूब and 3 times b, b cube. ठीक है, now what is p into q, that is a square b cube times a cube b. So what is a square into a cube, a raised to 5. Okay, powers add ho jate hain. And what is b cube into b, b raised to 4. This is p into q. What is the HCF times LCM, HCF times LCM kitna hai? So that is HCF है a square b, LCM है a cube b cube, and if you multiply you get a square into a cube is a raised to 5 and b into b cube is b raised to 4, a 5 b 4. So it is verified that the product of HCF and LCM is equal to the product of the numbers. Anyone any other doubt, please ask, I can help you. Okay guys, if you want to ask me any doubt from physics also, that is fine. I can again go through those parts and I can explain you. Kisi ko hai doubt physics mein jo humne kal discuss kiya? क्योंकि बहुत लोगों ने बोला मुझे कि वीडियो नहीं देखा, ये है वो है. तो किसी को कोई प्रॉब्लम है, डाउट है, पूछना है कुछ इलेक्ट्रिसिटी के बारे में? नहीं सॉरी वीडियो में रेजिस्टेंस के बारे में नहीं, रेजिस्टेंस के बारे में नेक्स्ट वीडियो में आएगा. और बिकॉज तुम्हारी बैच ने क्वालिफाई नहीं किया आगे बढ़ने के लिए, तो मैंने वो वीडियो दिया ही नहीं, क्योंकि तुम्हारे पास होमवर्क भी बहुत ज़्यादा था. ठीक है, सो आई एम गोइंग टू गिव इट इन द नेक्स्ट सेशन, बट फॉर टुडे आई वॉन्ट टू कम्प्लीट दिस चैप्टर ऑफ मैथ्स सो दैट वी कैन स्टार्ट विद द टेस्ट. अब टेस्ट स्टार्ट होगी वेरी सून, वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द टेस्ट. एक्सक्यूज मी सर. यस, हाउ कैन यू गिव अ डेफिनेशन फॉर पोटेंशियल डिफरेंस? या श्योर, व्हाई नॉट. So the definition of potential difference is in front of you.
It is the amount of work done in moving a unit positive charge from one point to the other in a circuit. ये उसकी theoretical definition है, ठीक है? अब theoretical definition क्यों है ये भी बताता हूँ मैं तुम्हें, क्योंकि कभी भी याद रखना unit positive charge को मूव करना बहुत डिफिकल्ट है. वी कैन नॉट मूव यूनिट पॉजिटिव चार्ज. यू नो व्हाई? बिकॉज यूनिट पॉजिटिव चार्ज लाइज इन द न्यूक्लियस, और हमेशा किसी सर्किट में जो मूव होने वाला चार्ज है वो है नेगेटिव चार्ज, विच इज इलेक्ट्रॉन. सो ये डेफिनेशन तब बनी थी जब कन्वेंशनल आइडिया चल रहा था तुम्हारे इलेक्ट्रिक करंट का, जब साइंटिस्ट सोच रहे थे कि जो इलेक्ट्रिक करंट है इट इज़ द फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्जेस. तो सारी डेफिनेशंस भी पॉजिटिव चार्जेस को ध्यान में रखते हुए बनाई गई. सो बेसिकली पोटेंशियल डिफरेंस इज अमाउंट ऑफ वर्क डन इन मूविंग अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर. मतलब किसी ना किसी एक्सटर्नल एजेंट को जब वर्क डन करना पड़ता है, ठीक है, तभी वो चार्ज मूव होता है. और जब वो चार्ज मूव होता है तभी हम बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है. मतलब इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो होना इज नथिंग बट इलेक्ट्रिकल एनर्जी का प्रेजेंस. इलेक्ट्रिकल एनर्जी के प्रेजेंस के लिए हमें चाहिए कोई और फॉर्म ऑफ एनर्जी जो चार्ज को मूव कर सके, और वो है केमिकल एनर्जी जो बैटरी में होती है. सो बैटरी की केमिकल एनर्जी वर्क डन करती है चार्ज के ऊपर, चार्ज को पुश करती है और चार्ज मूव होता है. जब चार्ज मूव होता है तो वर्क डन होता है. जब वर्क डन होता है तो चार्ज आगे जाता है, डिस्प्लेसमेंट करता है, उसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, एंड दैट इज पोटेंशियल डिफरेंस. सो दैट इज इट. ग्रेट. एनीवन एल्स? कुछ भी अदर, कोई भी दूसरा कोई टॉपिक जिसमें तुम्हें ऐसा डाउट है या फिर से सुनना है, समझना है, तो प्लीज़ बोलो मुझे. क्योंकि वो दो टॉपिक अब मैं मान रहा हूँ कि सबके हो चुके हैं. अगर किसी के नहीं हुए या कोई टॉपिक ऐसा छूट गया या नहीं समझ में आया तो यू कैन आस्क मी. There is no such definition, but yeah, there is a concept associated with it. Conventional direction of current के साथ जो concept है, that is ये देखो ये वाला. The direction of electric current is from high potential to low potential, that is positive to negative. ठीक है? So conventional direction of current is taken from positive terminal to negative terminal, high potential to low potential. बस यही है कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. या दैट्स अबाउट इट. नथिंग मोर इज गिवन अबाउट इट. इफ यू इवन चेक इन एस चांद तुम्हें मिलेगा इतना ही इसके बारे में इंफॉर्मेशन. एनीथिंग एल्स गाइस? यस यस. कैन यू प्लीज एक्सप्लेन द डेफिनेशन ऑफ 1 वोल्ट? Yeah, cool. 1 volt is very simple. So 1 volt, देखो यहाँ पे 1 volt is the amount of the potential difference between two points in a circuit is said to be 1 volt when 1 joule of work is done in moving 1 coulomb of charge from one point to another in the circuit. मतलब अगर मैं किसी सर्किट में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक किसी एक 1 coulomb के चार्ज को मूव कर रहा हूँ और वो मूव करने के लिए मेरा वर्क डन हो रहा है 1 joule, तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे उस दो पॉइंट के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 1 volt है. दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस 1 volt कब होता है? जब 1 joule ऑफ वर्क डन मुझे करना पड़ता है उसको 1 point to another point पुश करने के लिए 1 coulomb के चार्ज को. ठीक है? सो दैट इज द डेफिनेशन ऑफ 1 volt. तो डेफिनेशंस में ऐसा है तो यू हैव टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट कि क्या है, बट देन यू हैव टू रिमेंबर दैट कॉन्सेप्ट एंड राइट इट विथ प्रॉपर, यू कैन से टेक्स्ट बुक टर्मिनोलॉजी, वर्ड टू वर्ड अकॉर्डिंग टू द टेक्स्ट बुक. सो फॉर दैट यू नीड टू रिमेंबर ऑल्सो. तो मेमोरी एज वेल एज कॉन्सेप्ट, ये दोनों का काम इसमें इक्वल है मेरे हिसाब से. ठीक है? यू कैन नॉट राइट डेफिनेशन इन योर ओन वर्ड्स, बट यू ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड, बिकॉज अंडरस्टैंडिंग हेल्प्स द मेमोरी. Okay, anything else guys from physics or mathematics? So I think we are ready to move with the next part. Shall we move to the next part? Yes, sir.
Okay. So from class 9th, you all are aware about irrational numbers. सबको पता है irrational numbers क्या होते हैं, ठीक है? The numbers which have non-terminating, non-recurring decimal expansions, which are not any perfect squares, sorry, square root of any perfect square or perfect square, cube root of any perfect cube numbers are all irrational. Root 2, root 3, cube root of 3, cube root of 4, these are all irrationals because their fixed value is not known. Their decimal expansions is non-terminating, non-recurring. ऐसे नंबर को हम लोग इरेशनल नंबर बोलते हैं. सो दिस पार्ट इज अबाउट प्रूविंग अ सर्टन नंबर इरेशनल, ठीक है? इसके लिए वी आर गोइंग टू यूज अ फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक विच वी ऑल्सो स्टडीड यस्टरडे. जो फैक्टर वाली मेथड थी अपनी, प्राइम फैक्टर्स वाली मेथड, वही थ्योरम का एक एक्सटेंशन हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं. एंड द थ्योरम सेज दैट इफ अ नंबर डिवाइड्स square of a number, then the same number also divides its square root. अगर एक number p a square को divide करता है, तो वही number p a को भी divide करेगा, where a is a positive integer. ठीक है? So इसका मैं तुम्हें एक example देना चाहूँगा. ये fundamental theorem of arithmetic का एक example मैं तुम्हें दे रहा हूँ. So can I say that 2 divides 16. Is it true or false? 2 divides 16. 2 is 16 is divisible by 2. Yes, sir. 16 is divisible by 2. It is true. Correct. 16 yeah. is a perfect square. Uska root le lo. 16 ka root kitna ho jayega? 4. Therefore, 4 is also divisible by 2. मतलब ये भी true है. अगर 16 2 से divisible है, तो 4 भी 2 से divisible होगा. अच्छा, इसको मैं थोड़ा अलग तरीके से लिखता हूँ. 4 square is divisible by 2. It is true. 4 square is nothing but 16. Therefore, 4 is also divisible by 2. ये भी true है. मतलब एक number का square अगर 2 से divisible है, तो वो number भी 2 से divisible होगा. For sure. ठीक है? I'm giving you some more examples, some other examples. Let's say, is divisible by 3. 36 3 से divisible है. Therefore, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि 6 square is divisible by 3? Yes, of course. 36 3 से divisible है, तो 6 square भी 3 से divisible होगा, because 6 square is nothing but 36. And therefore, we can say that 6 is also divisible by 3. Of course divisible है. 3 2s are 6. मतलब अगर एक नंबर का स्क्वायर किसी दूसरे नंबर से डिविजिबल है, तो उसका स्क्वायर रूट भी उस नंबर से डिविजिबल होगा. इफ स्क्वायर ऑफ अ नंबर इज डिविजिबल बाय अनदर नंबर, देन दैट नंबर्स स्क्वायर रूट विल आल्सो बी डिविजिबल बाय द सेम नंबर. ठीक है? सो दिस थ्योरम इज नोन एज फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक, और इसको हमें अप्लाई करना है. वी हैव टू अप्लाई दिस थ्योरम इन प्रूविंग दैट अ नंबर इज इरेशनल. तो पहला क्वेश्चन तुम्हारे सामने है, प्रूव दैट रूट 7 इज इरेशनल. अब रूट 7 को तो हम लोग प्रूव करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हारे लिए प्रूव करना चाहता हूं रूट 2. सो लेट अस प्रूव दैट रूट 2 इज इरेशनल. प्लीज नोट इट डाउन एवरी वन.
ठीक है, इसके दो तरीके हैं रूट टू को इरेशनल प्रूव करने के, दो तरीके। एक मेथड है लॉन्ग डिवीजन मेथड, और दूसरा मेथड है कॉन्ट्राडिक्शन मेथड। एक मेथड है लॉन्ग डिवीजन मेथड और दूसरा मेथड है कॉन्ट्राडिक्शन मेथड या मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन। लॉन्ग डिवीजन मेथड में हम लोग 2 को डिवाइड करते हैं, डिवाइड नहीं करते, उसका स्क्वायर रूट ढूंढते हैं बाय दिस मेथड। आई एम श्योर यू नो लॉन्ग डिवीजन मेथड फ्रॉम क्लास 8। जस्ट वांट टू आस्क समवन गाइस, प्लीज ऑन योर कैम एवरीवन। सबके कैम बंद हो गए। किसको पता है लॉन्ग डिवीजन मेथड फ्रॉम क्लास 8? किसी को याद है ये मेथड कैसे करते हैं? थोड़ा सा याद है। ओके, थोड़ा सा याद है। आई लव योर ऑनेस्टी, वेरी नाइस। एनीवन एल्स जिसको पूरा याद है ये क्लास 8 से लॉन्ग डिवीजन मेथड? क्लास 9th का याद नहीं है, क्लास 8th का कहाँ से याद होगा? कुछ लोग बोल रहे हैं, अपने आप को ही मन में बोल रहे हैं। ओके, लेट मी शो यू फ्यू स्टेप्स, शायद तुम्हारी याददाश्त तुम्हें बता दे कि मैं क्या बोल रहा हूँ, किसके बारे में बात कर रहा हूँ। एक चैप्टर था स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, क्यूब एंड क्यूब रूट, ऐसे चैप्टर था शायद। आई एम नॉट श्योर कि तुम्हारी बुक में उसका नाम क्या था, लेकिन स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट नाम था चैप्टर का। उसमें टॉपिक था, उसमें एक मेथड था लॉन्ग डिवीजन मेथड, जिसमें किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट हम ढूंढ सकते हैं। ठीक है, तो करना क्या होता है उसमें, टू के नज़दीक एक परफेक्ट स्क्वायर को ढूंढना है, और उस परफेक्ट स्क्वायर को तुम्हें लिखना है ऐसे, वन वन जा वन। ठीक है, क्योंकि वन इज द नियरेस्ट एंड द स्मॉलेस्ट परफेक्ट स्क्वायर टू टू। वन का स्क्वायर देखो, वन स्क्वायर कितना होता है, वन, टू स्क्वायर होता है फोर। अगर मैं यहां पे टू टू जा फोर लिखता तो ये टू से बड़ा हो जाता है, यहां पे जो नंबर आता, तो आई रोट वन वन जा वन। अब इसको मैं यहां पे ऐड कर दूंगा ये वन को, और 1 प्लस 1 क्या आएगा, 2। इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा लेफ्ट में लिखूंगा, यहाँ पे 2 माइनस 1 मैं लिखूंगा 1, और ये जो दो जीरो मैंने साथ में ग्रुपिंग किया है इसको साथ में नीचे उतारूंगा। ठीक है, अब मैंने क्योंकि पॉइंट के बाद वाले जीरो को नीचे लिया, यहाँ पे मैं पॉइंट डालूंगा। अब मैं यहाँ पे एक नंबर लिखना चाहता हूँ, जैसे 21 वन जा, या 22 टू जा, या 23 थ्री जा, या 24 फोर जा, या 25 फाइव जा। मतलब क्या है कि 2 के आगे यूनिट्स प्लेस में जो नंबर लिखूंगा मुझे उसी से वो नए 2 डिजिट नंबर को 21 को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर मैं 2 लिखूंगा तो 22 टू जा, 3 लिखूंगा तो 23 थ्री जा, 4 लिखूंगा तो 24 फोर जा, एंड सो ऑन। तो यहाँ पे मैं अगर इनकी वैल्यूज़ ढूंढता हूँ तो ये 21 है, ये 44 है, ये 69 है, ये 96 है, ये 125 है। मेरा आइडिया क्या है कि मुझे 100 से नज़दीक पहुंचना है, लेकिन मेरा प्रोडक्ट 100 से छोटा होना चाहिए। सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू सिलेक्ट दिस, बिकॉज दिस इज द नियरेस्ट नंबर टू 100 एंड वी कैन रीच क्लोजर टू 100 एंड स्टे स्मॉलर देन 100। सो 24 फोर जा 96, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे नीचे आएगा 4, यहाँ पे फिर से दो जीरो नीचे उतरेंगे 00, यहाँ पे यूनिट प्लेस जो है, यूनिट प्लेस क्या है 4, उसी को ऐड कर देना है, तो यहाँ पे आएगा 28। ठीक है, अब 281 वन जा 281। ठीक है, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे और ये मेथड आगे चलता जाएगा। नाउ आई वॉन्ट टू आस्क ऑल ऑफ यू, डू यू रिमेंबर, क्या तुम रिकलेक्ट कर रहे हो ये मेथड को लॉन्ग डिविजन? अब याद आया कुछ? ये स्क्वायर रूट ढूंढने के लिए यूज होता है। अगर तुम्हें ये याद नहीं आया है तो तुम्हारा आगे साइंस में करियर नहीं बन पाएगा। ठीक है, क्योंकि तुम क्या कर रहे हो, तुम्हारे माइंड को तुमने ट्रेनिंग दी है कि जो मैंने सीखा
उसका काम खत्म, एग्जाम खत्म, काम खत्म, अब मैं आगे बढ़ गया लाइफ में, मूव ऑन, मैंने मूव ऑन किया है, मैंने पिछले कॉन्सेप्ट्स के साथ ब्रेकअप करके आगे के फ्यूचर के साथ मूव ऑन किया है, ठीक है। ये नहीं चलेगा, ये साइंस है, ये मैथमेटिक्स है, यहाँ पे ये नॉर्मल दुनिया के रूल्स नहीं चलते, मूव ऑन, ब्रेकअप, यहाँ पे हमेशा तुम्हें एक टॉपिक को पकड़ के साथ में चलना पड़ता है आगे, ठीक है। सो इफ यू हैव फॉरगॉटन दिस, इट्स अ बैड न्यूज़, फिर से याद करने की कोशिश कर लेना, कभी ना कभी लाइफ में काम आएगा ये। सो दिस इज़ लॉन्ग डिविजन मेथड, एंड ये भी मेथड प्रूव होती है किसी भी नंबर को इरेशनल प्रूव करने के लिए। क्यों इरेशनल प्रूव कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं इससे? बिकॉज द डेसिमल्स यू गेट ओवर हियर इन द न्यूमरेटर आर ऑफ द काइंड नॉन टर्मिनेटिंग, मतलब ये चलता ही जाता है, एंड नॉन रिकरिंग, बिना रिपीट हुए ये डेसिमल्स आगे बढ़ते ही जाते हैं, बढ़ते ही जाते हैं, मतलब 1.414982004326, ये तो मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, बट बेसिकली इट इज़ समथिंग लाइक दिस, विच इज़ द वैल्यू ऑफ रूट टू। मतलब क्या है कि रूट टू इरेशनल नंबर है, ठीक है। बट एक और तरीका है रूट टू को इरेशनल प्रूव करने का, एंड दैट इज द मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन, मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन। नाउ एनी वन आउट ऑफ यू नोज वॉट डू यू मीन बाय कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्ट्राडिक्शन वर्ड का मतलब क्या है, किसी को पता है क्या? अर्पिता कैन यू रिपीट व्हाट डिड यू से? कैन यू यूज द वर्ड्स कॉन्ट्राडिक्शन इन अ सेंटेंस? इंग्लिश इंग्लिश क्लास लग रही है, बोलो बोलो, ट्राई करो। ठीक है, कोई सिचुएशन बताओ जिसमें कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है, कोई कुछ कॉन्ट्राडिक कर रहा है। अरे नहीं रे, इतना बोरिंग मत हो यार लाइफ में, थोड़ा तो इंटरेस्टिंग एग्जांपल दो, यहाँ तो नंबर से पीछा छुड़ाओ, मैंने एक मौका अगर दिया है। हमने हमारी आर्गुमेंट रॉन्ग है बट हमने उसको बोला है कि हमारी आर्गुमेंट सही है, तो हाँ उसको कॉन्ट्रडिक्शन बोलेंगे। अच्छा, मैं तुम्हें एक रिलेवेंट एग्जाम्पल दूं, मैं सबको देना चाहता हूँ, प्लीज़ ऑन योर कैम, शायद किसी किसी का ऑफ हो गया, कोई बात नहीं, ठीक है। तो मैं तुम्हें रिलेवेंट एग्जाम्पल देता हूँ, रिलेवेंट मतलब अभी के टाइम का है, ठीक है। कुछ कुछ वीक्स पहले माननीय मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी बोल रहे थे लॉकडाउन नहीं होगा, ठीक है, और 2 दिन बाद लॉकडाउन कर दिया उन्होंने, तो मतलब हम बोल सकते हैं ही इज कॉन्ट्राडिक्टिंग विथ हिज स्टेटमेंट। पहले उसने बोला नहीं होगा और फिर उसने बोला होगा, मतलब उसने कर दिया, मतलब हम कुछ बोलते और हैं करते कुछ और है, उसका मतलब हम कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। व्हेन आर डीड्स डज नॉट मैच विथ आर स्टेटमेंट्स देन इट मीन्स दैट वी आर कॉन्ट्राडिक्टिंग आर सेल्व्स, ठीक है। कॉन्ट्राडिक्शन मतलब कुछ और बोलना और कुछ और करना, दैट इज कॉन्ट्राडिक्शन, ठीक है। तो ये रूट टू में हम ऐसे ही कुछ करने वाले हैं, पहले कुछ और बोलेंगे करेंगे कुछ और, जैसे मैंने तुम्हें बोला कि आज मैं होमवर्क नहीं दूंगा, ठीक है, टुडे देर विल बी नो होमवर्क, और एंड ऑफ द क्लास में मैंने भर भर के होमवर्क दे दिया तुम्हें, तो मतलब मैंने क्या किया, आई कॉन्ट्राडिक्टेड विथ माई स्टेटमेंट दैट आई एम नॉट गोइंग टू गिव यू होमवर्क, समझ में आया? इसको बोलते हैं कॉन्ट्राडिक्शन, टू डू समथिंग एल्स एज अपोज टू और टू बिहेव इन सर्टन मैनर वेयर माई स्टेटमेंट्स एंड माई बिहेवियर डज नॉट मैच, ओके, दैट इज कॉन्ट्राडिक्शन। सो लेट्स सी हाउ दिस कॉन्ट्राडिक्शन मेथड इज गोइंग टू वर्क वेयर आई एम गोइंग टू प्रूव रूट टू टू बी एन इरेशनल नंबर। ग्रेट, लेट्स डू इट। सो फर्स्ट स्टेप, लेट अस सपोज दैट रूट टू इज, रूट टू इज रैशनल। हमने क्या किया, हमने मान लिया, चलो मान लो कि रूट टू रैशनल है, सब लोग ये नोट कर लेना,
सबके लिए लिखना जरूरी है, ठीक है? लेट अस सपोज दैट रूट टू इज रैशनल, लेट अस सपोज दैट रूट टू इज रैशनल, देयरफॉर रूट टू कैन बी रिटन एज ए बाय बी, राइट? क्योंकि रैशनल है ना, तो उसको ए बाय बी के फॉर्म में लिख सकते हैं, वेयर ए एंड बी आर को प्राइम इंटीजर्स एंड बी इज नॉट इक्वल टू जीरो. ए एंड बी आर को प्राइम इंटीजर्स एंड बी इज नॉट इक्वल टू जीरो. कैन एनी वन टेल मी वॉट इज को प्राइम, वॉट आर को प्राइम इंटीजर्स? कैन एनी वन टेल मी वॉट आर को प्राइम इंटीजर्स? को प्राइम क्या होता है? वेरी गुड कौशल, प्लीज ऑन योर कैम. गीतिका, डू यू नो वॉट आर को प्राइम नंबर्स? कैनॉट हियर यू, कैनॉट हियर यू. या से यस, अभी भी नहीं सुनाई दे रहा. No, there is some issue with your audio. Keshar, Keshar, can you tell me what are co-prime numbers? Sir, the numbers which are unevenly factored. Can you give example, Keshar? Sir, like 2. One second. Co-prime numbers are always in a pair. दो होते हैं, दो. दो number होते हैं जिनमें आपस में कोई common factor नहीं होता, ठीक है? उनको हम को प्राइम नंबर्स बोलते हैं. प्राइम नंबर अलग होता है. प्राइम नंबर का एक फैक्टर वन होता है और एक नंबर खुद होता है. बट को प्राइम नंबर दो होते हैं. दे आर टू इन पेयर्स. देर आर टू को प्राइम नंबर्स, ठीक है? एक दोनों नंबर में कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है, उनको को प्राइम बोलते हैं. नितिश, नितिश, कैन यू गिव मी एन एग्जाम्पल ऑफ टू को प्राइम नंबर्स? अरे दो नंबर बता दे जिसके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है. ओके, ओ अनिकेता इज बैक. अनिकेत सर, टू एंड थ्री. टू एंड थ्री आर को प्राइम, यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट. अरुणिमा, फाइव एंड सेवन आर बोथ प्राइम. मुझे कुछ कॉम्पोजिट को प्राइम्स बताओ ना, कोई तो किसी को पता होना चाहिए. प्रणव, प्रणव कैन यू हियर मी? कैन यू गिव मी एग्जांपल्स ऑफ टू को प्राइम्स विच आर ऑल्सो कॉम्पोजिट देमसेल्व्स? कॉम्पोजिट नंबर पता है ना तुमको क्या होता है? यस सर, 15 नंबर, 15 एंड 17. ओके, बट 17 इज प्राइम. मुझे दोनों कॉम्पोजिट चाहिए. 15 एंड 8, यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट कौशल, ठीक है? सो को प्राइम इंटीजर्स वो होते हैं जिसमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता है, भले वो दोनों के अलग अलग फैक्टर्स हो. जैसे मैंने यहाँ पे पूछा सबसे, तो जो आंसर्स मिले, इंटरेस्टिंग आंसर्स मिले काफ़ी. एक आंसर है 15 और 8. 15 के फैक्टर्स है 3 5s और 8 के फैक्टर्स है 2 into 2 into 2. कुछ भी कॉमन है क्या इसमें? इन दोनों में कुछ कॉमन है? इज देर एनीथिंग कॉमन? नथिंग, देर इज नथिंग कॉमन. इसका मतलब है क्या, मतलब क्या है कि 15 और 8 को प्राइम है, दे आर को प्राइम नंबर्स. अब हमेशा याद रखना है को प्राइम का क्यों मैंने इतने क्वेश्चन पूछे, इसके पीछे का रीजन है. मैंने क्या बोला कि रूट टू को हम लोग मान लेते हैं कि वो रैशनल है, और रूट टू को मैंने रिप्रेजेंट किया ए बाई बी के फॉर्म में. यहाँ पे ए और बी को हमने क्या माना? दे आर को प्राइम इंटीजर्स. कोई भी रैशनल नंबर लोएस्ट फॉर्म में जब होता है, लोएस्ट टर्म में, तो याद रखना
लोएस्ट टर्म में किसी भी रैशनल नंबर के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को प्राइम ही होते हैं, तभी उसको रैशनल नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में माना जाता है। मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूँ, रैशनल नंबर तुमने क्लास 8 में पढ़ा था, फिर भी तुम्हें एग्जांपल की ज़रूरत है, मैं तुम्हें देता हूँ, ठीक है। सपोज टेक एन एग्जांपल ऑफ लेट्स से 24/16, क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है रैशनल नंबर, येस और नो? एवरी वन प्लीज चिप इन। तो व्हाट व्हाट शुड आई डू टू मेक इट ब्रिंग इट इन स्टैंडर्ड फॉर्म? आई शुड कट इट या डिवाइड इट? 8 3s are 24 एंड 8 2s are 16, सो आंसर शुड बी 3/2। नाउ इज इट इन स्टैंडर्ड फॉर्म? नाउ टेल मी वेदर 3 and 2 आर को प्राइम और नॉट? यस दे आर को प्राइम, 3 and 2 आर को प्राइम। देखो रैशनल नंबर स्टैंडर्ड फॉर्म में आया तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को प्राइम हुए कि नहीं हुए? बिल्कुल हुए। इसका मतलब क्या है, कोई भी रैशनल नंबर को हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को प्राइम होना जरूरी है, ठीक है। और एक एग्जांपल देता हूं मैं तुम्हें, (27/75) क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है? ओके, सो व्हाट शुड आई डिवाइड इट बाय? 3 व्हाट्स आर 27 एंड 3 व्हाट्स आर 75? 25। सो व्हाट इज द आंसर? सो आर 9 एंड 25 को प्राइम? क्या उनके कॉमन फैक्टर है? कोई भी नहीं है, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, 9 और 25 को नहीं कट कर सकते, सो दे आर को प्राइम। याद रखना कोई भी रैशनल नंबर इसी फॉर्मेट में होता है, स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो हमने क्या सपोज किया है कि रूट टू एक रैशनल नंबर है जहां पे रूट टू का फॉर्मेट क्या है, व्हाट इज द फॉर्म ऑफ रूट टू? ए बाई बी, और ए बाई बी दोनों क्या है, दे आर को प्राइम इंटीजर्स एंड बी इज नॉट इक्वल टू जीरो। अब इसमें भी कुछ लोगों को डाउट होता है कि ये बी नॉट इक्वल टू जीरो क्यों लिखा है, तो ये रैशनल नंबर की डेफिनेशन है। कोई भी रैशनल नंबर में डिनोमिनेटर कभी जीरो नहीं हो सकता, याद रखना डिनोमिनेटर कैन नेवर बी जीरो, बिकॉज अगर डिनोमिनेटर जीरो हो गया, तुमने कभी ट्राई किया है कैलकुलेटर पे एनीथिंग डिवाइडेड बाय जीरो कितना आता है? एरर आता है, एरर। देखो मैं तुम्हें कैलकुलेटर पे कैलकुलेट करके बताता हूँ, ये बच्चों के जैसा मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ एक एक चीज़, बट ज़रूरी है, कुछ लोग भूल जाते हैं ये सब बेसिक चीज़ है। सपोज मैं लेता हूँ 8 divided by 0, ठीक है, अगर मैं इज इक्वल टू कर रहा हूँ, देखो क्या आ रहा है, क्या लिखा है कि नॉट डिवाइड बाय जीरो लिखा है कि नहीं एवरीवन? तो इसका मतलब है किसी भी फ्रैक्शन में क्या डिनोमिनेटर जीरो हो सकता है? तुम्हारा डिवाइजर डिनोमिनेटर के नेवर बी जीरो। तो रैशनल नंबर का यही एक डेफिनेशन है कि कोई भी रैशनल नंबर ए बाई बी के फॉर्म में होता है, ए एंड बी दोनों को प्राइम इंटीजर्स होते हैं एंड बी इज नॉट जीरो, ठीक है। चलो अब मैंने यहां से शुरुआत की है कॉन्ट्राडिक्शन मेथड की, लेट अस गेट बैक टू, बहुत बातें हो रही है लेकिन काम कम हो रहा है तो थोड़ा काम भी करते हैं अभी। नाउ आई एम गोइंग टू राइट वन स्टेटमेंट स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स, स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स, तो क्या मिलेगा मुझे, रूट टू का स्क्वेयर इज इक्वल टू ए बाई बी द होल स्क्वेयर, ठीक है। अच्छा रूट टू का स्क्वेयर कितना हो जाता है, 2, 2 इज इक्वल टू ए स्क्वेयर बाय बी स्क्वेयर, ठीक है। ए बाई बी का स्क्वेयर कितना हो गया, ए स्क्वेयर बाय बी स्क्वेयर। अब देखो ए बी स्क्वेयर को वो साइड ट्रांसफर करता हूँ, सो 2 टाइम्स बी स्क्वेयर इज इक्वल टू ए स्क्वेयर, 2 टाइम्स बी स्क्वेयर इज इक्वल टू ए स्क्वेयर, ठीक है। देयरफॉर मैं लिख सकता हूँ, देयरफॉर ए स्क्वेयर इज अ मल्टीपल ऑफ 2। क्या ए स्क्वेयर 2 का मल्टीपल है? बिल्कुल है, क्योंकि ए स्क्वेयर इज 2 टाइम्स समथिंग, दिख रहे हो तुम यहां पे, ए स्क्वेयर इज 2 टाइम्स बी स्क्वेयर, मतलब ए स्क्वेयर इज अ मल्टीपल ऑफ 2। इतना मैंने किया, किसी को डाउट है क्या? अगर डाउट है तो अभी बोलो।
ओके ओके, ग्रेट ग्रेट, इतना तो तुम्हें समझ में आया इसका मतलब। अब आगे देखो, अब मैं वो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक करने वाला हूँ यहाँ पे। अगर ए स्क्वायर टू का मल्टीपल है, मतलब ए स्क्वायर टू से डिविजिबल है, तो ए भी टू से डिविजिबल होगा। मैंने तुम्हें दिखाया था, याद है इससे पहले, जस्ट अ मोमेंट, ये देखो यहां पे मैंने दिखाया था कि अगर एक नंबर का स्क्वायर टू से डिविजिबल है तो वो नंबर भी टू से डिविजिबल होगा, एक नंबर का स्क्वायर थ्री से डिविजिबल है तो वो नंबर भी थ्री से डिविजिबल होगा। ये था फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक जिसको हम लोग यहां पे यूज करेंगे। तो यहां पे मैंने क्या प्रूव किया कि ए स्क्वायर इज मल्टीपल ऑफ टू, ए स्क्वायर इज मल्टीपल ऑफ टू, देयरफॉर, आगे लिखो स्टेटमेंट, मैं लिखने वाला हूं अभी, देयरफॉर, सॉरी फॉर दैट, देयरफॉर ए इज ऑल्सो अ मल्टीपल ऑफ टू। अगर ए स्क्वायर टू का मल्टीपल है तो ए भी टू का मल्टीपल है। इफ ए स्क्वायर इज मल्टीपल ऑफ टू देन ए इज ऑल्सो अ मल्टीपल ऑफ टू। इसमें किसी को डाउट है क्या ये स्टेटमेंट में? क्योंकि ये वही लॉजिक, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक का लॉजिक है ये। अगर ए स्क्वायर टू का मल्टीपल है तो ए भी टू का मल्टीपल होगा, ए स्क्वायर को टू डिवाइड कर रहा है तो ए को भी टू डिवाइड करेगा, ए स्क्वायर भी टू से डिविजिबल होगा। ठीक है, अच्छा देखो अभी आगे देखो, देयरफॉर लेट ए बी एनी अदर लेट ए बी एनी अदर मल्टीपल ऑफ टू इक्वल टू टू बी। ठीक है, हमने क्या मान लिया, ए को एक इवन नंबर मान लिया क्योंकि अभी हमने प्रूव किया कि ए मल्टीपल ऑफ टू है, इसका मतलब है ए इवन नंबर है। सपोज ए सिक्स है तो क्या मैं ए को लिख सकता हूं टू टाइम्स थ्री? लिख सकता हूं ना, हाँ। अगर ए मेरे हिसाब से ए लेट से ए है 14, तो क्या मैं ए को लिख सकता हूं टू टाइम्स सेवन? तो यस, तो यही मैंने लॉजिक यूज किया इस स्टेटमेंट में। मैंने क्या बोला कि ए स्क्वायर टू का मल्टीपल है तो ए भी टू का मल्टीपल होगा, तो ए को मैं मान लेता हूं कि ए टू बी से इक्वल है। ठीक है, ए टू बी से इक्वल है, मतलब सपोज मेरा ए 14 है तो मैंने उसको लिखा 2 इंटू सेवन या फिर 2 इंटू अ नंबर। ठीक है, सो देयरफॉर ए इज इक्वल टू 2b। अब ये वैल्यू मैं सब्स्टिट्यूट करूंगा मेरे इस इक्वेशन में। ठीक है, इस इक्वेशन को मैं नंबर 1 नाम देता हूं, एंड सब्स्टिट्यूटिंग ए इज इक्वल टू 2b इन इक्वेशन 1। ठीक है, ए इज इक्वल टू 2b को इन इक्वेशन 1 सब्स्टिट्यूट करूंगा मैं, तो मैं लिखूंगा देयरफॉर 2b स्क्वायर, देखो 2 इंटू बी स्क्वायर 2b स्क्वायर इज इक्वल टू, ए की जगह पे मैं लिखूंगा 2b। ठीक है, और यहां पे लिख दूंगा, एक मिनट, कुछ तो गड़बड़ की है मैंने, मेजर गड़बड़, यहां पे 2b नहीं लिखना है क्योंकि b हमारा ऑलरेडी यूज हो चुका है, इसको मैं लिखूंगा 2c। आई एम सॉरी फॉर दैट, एक्सट्रीमली सॉरी, यहां पे मैं लिखूंगा 2c। ठीक है, ए बी एनी अदर मल्टीपल ऑफ 2 इक्वल टू 2c, क्योंकि सेम वेरिएबल में बार बार यूज नहीं कर सकता, मैंने ए और बी का ऑलरेडी यूज कर लिया है इसलिए मैं 2c लिख रहा हूं, तो ये हो जाएगा 2c द होल स्क्वायर। ठीक है, सो 2b स्क्वायर इज इक्वल टू 4c स्क्वायर, 2c द होल स्क्वायर कितना हो जाएगा 4c स्क्वायर। ठीक है, सो बी स्क्वायर इज इक्वल टू, देखो ये 2 को वो साइड लेके जाऊंगा, 4c स्क्वायर बाय 2, ये 2 कट होगा, 2 और 4 कट होगा, यहां पे आएगा 2, सो बी स्क्वायर इज इक्वल टू 2c स्क्वायर। देयरफॉर मैं क्या बोल सकता हूं, बी स्क्वायर इज अ मल्टीपल ऑफ 2, बी स्क्वायर 2 का मल्टीपल है बिकॉज बी स्क्वायर इज 2 टाइम्स समथिंग। ठीक है, बी स्क्वायर इज अ मल्टीपल ऑफ 2, देयरफॉर बी
must also be a multiple of 2. B भी 2 का multiple होना चाहिए. B must also be a multiple of 2. Okay? Therefore, ध्यान से देखो इसको. B square is a multiple of 2, तो B भी 2 का multiple होना चाहिए. Therefore, A and B both are multiples of 2. इसका मतलब क्या है? देखो, मैंने पहले भी प्रूव किया था कि A इज मल्टीपल ऑफ 2. यहां पे मैंने प्रूव किया था, ठीक है? और यहां पे मैंने प्रूव किया B भी 2 का मल्टीपल है, तो A और B दोनों 2 के मल्टीपल हो गए. सी, आई एम गोइंग टू कम बैक टू इट. ये मैं तुम्हें 10 बार समझाऊंगा नहीं समझ में आया तो. बट अभी के लिए ना थोड़ा ध्यान दो और नोट करते जाओ जो जो इंपॉर्टेंट मैं लिख रहा हूं. आई एम गोइंग टू आंसर ऑल योर डाउट्स, ऑल योर क्वेश्चंस, बट दिस इज अ मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन. मुझे नहीं पता तुम्हारी स्कूल में कितना डिटेल में इसको समझाते हैं, लेकिन अगर ये नहीं समझ में आया तो इसका मतलब है तुम्हारी जो यूनिट टेस्ट होती है या तुम्हारी जो हाफ ईयरली टेस्ट होती है उसमें एक टाइप का क्वेश्चन आए तो तुम्हारे मार्क्स जाएंगे. और अभी तो हालत ऐसी है कि बोर्ड की एग्जाम का कोई भरोसा नहीं है. सारे तुम्हारे मार्क्स स्कूल के यूनिट टेस्ट और मिड टर्म्स पे ही डिपेंडेंट है, तो उसमें तो डेफिनेटली ये क्वेश्चन आ सकता है. तो मतलब हमें डिटेल में करना पड़ेगा इसको, ठीक है? इसके लिए मैं बोलता हूँ थोड़ा ध्यान दो, तुम्हारे जो भी डाउट्स है मुझे पूछो, मैं बताऊंगा, बट पहले मुझे कंप्लीट करने दो. तो मैंने प्रूव किया ए एंड बी बोथ आर मल्टीपल्स ऑफ टू. देयरफॉर ए एंड बी बोथ हैव अ कॉमन फैक्टर. ये दोनों का एक कॉमन फैक्टर है, दैट इज टू. ये दोनों का एक कॉमन फैक्टर कौन सा है? टू. क्यों? क्योंकि दोनों टू के मल्टीपल है, दोनों टू के टेबल में आते हैं. अगर टू के टेबल में कोई नंबर आता है तो वो टू से डिवाइड भी तो हो सकता है, मतलब उसका फैक्टर टू हो सकता है, होता ही है, ठीक है? तो ए और बी दोनों के कॉमन फैक्टर है, दैट इज टू. ओके, विच कॉन्ट्राडिक्ट्स आर अजम्पशन. देखो कॉन्ट्राडिक्शन हुआ अभी. Which contradicts our assumption that A and B are co-prime. देखो हमने पहले ही ये assume किया था कि A और B co-prime है. If you remember, यहाँ पे हमने assume किया था कि A और B co-prime integers है. और यहाँ पे हम क्या prove कर रहे हैं कि A और B दोनों का एक common factor है, वो 2 है. मतलब हमारा जो अजम्पशन है वो गलत था, कॉन्ट्राडिक्शन हो गया यहां पे. Therefore, A by B is not rational. ये रैशनल नहीं है, क्योंकि अगर रैशनल होता तो स्टैंडर्ड फॉर्म में होना चाहिए. यहां तो कॉमन फैक्टर निकल रहा है, इसका मतलब ये रैशनल नहीं है. Therefore, रूट टू इज इरैशनल. ये हो गया रूट टू का इरैशनल का प्रूफ. This is how you prove that a number is irrational by the method of contradiction. ठीक है, अब मैं तुम्हारे क्वेश्चन लूंगा और इसके लिए मैं इसको थोड़ा जूम आउट करूंगा ताकि थोड़ा और व्यू दिखे क्लियरली. ओके, अब तुम मुझे बताओ तुम्हें कोई पार्ट में प्रॉब्लम है, डाउट है, तुम्हें कुछ पूछना है. देखो ऐसा तो नहीं हो सकता कि सबको एक झटके में समझ में आ जाए, क्योंकि हर साल मैं सिखाता हूँ. दिस इज़ माय 12th ईयर एज अ टीचर. मेरे करियर का ये 12वां साल है, ठीक है? और हर साल तकलीफ होती है बच्चों को इसमें, हर साल नहीं समझ में आता है पहली बार में, फिर धीरे धीरे क्लियर होता है, धीरे धीरे समझ में आता है जब उसको बार बार देखते हैं. कुछ लोग तो शायद चले भी गए यहाँ से, मतलब इतना भयंकर था ये कॉन्ट्राडिक्शन कि पहले उन्होंने बोला कि वी विल सिट फॉर द होल लेक्चर और बीच में से उठ के चले गए. दे कॉन्ट्राडिक्टेड देमसेल्व्स, बट दैट्स ओके. मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन में ऐसा ही होता है. और ये मैथ्स है, मैथ्स इज अ सब्जेक्ट ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन. आई डोंट बिलीव दैट. मैथ्स इज अ सब्जेक्ट ऑफ ट्रूथ. ओके गाइस, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ. क्या मैं पूरी चीज फिर से समझाऊं एक बार? मैं कर सकता हूं. कैन आई डू दैट? शुड आई एक्सप्लेन द होल थिंग अगेन वंस मोर?
ठीक है, और फिर हम क्या करेंगे पता है, हम एक दूसरा नंबर लेके ये सेम चीज करेंगे, ठीक है? शुड आई डू दैट? ओके ग्रेट। तो सबसे पहले हमको करना क्या था, ये क्वेश्चन था कि प्रूव दैट एक नंबर इरेशनल है, इसको प्रूव करो। अब प्रूव क्या करना हमको तो पता ही है, लॉन्ग डिवीजन करेंगे तो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग डेसिमल एक्सपेंशन आएगा, तो ये तो है इरेशनल। प्रूव क्या करना है इसमें, लेकिन प्रूव कर सकते हैं हम, वी कैन प्रूव इट, वी कैन प्रूव दैट अ नंबर इज इरेशनल, ठीक है? बट हाउ टू प्रूव दैट अ नंबर इज इरेशनल, दैट इज द क्वेश्चन। सो वी कैन प्रूव इट विद द मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन। सो कॉन्ट्राडिक्शन की मेथड में क्या करना है, सबसे पहले हमें इस नंबर को ए बाई बी के फॉर्म में लिखना है। सपोज मुझे रूट टू को इरेशनल प्रूव करना है, तो रूट टू को मुझे लिखना है ए बाई बी, ठीक है? अब ए और बी क्या होंगे इसमें, ए एंड बी विल बी को प्राइम इंटीजर्स। वॉट विल दे बी, दे विल बी को प्राइम इंटीजर्स, जहां पे बी की वैल्यू जीरो नहीं होगी। को प्राइम इंटीजर्स का मैंने मतलब बताया कि उनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं होते हैं, ये लोएस्ट टर्म्स में होता है, लोएस्ट फॉर्म में। तो मैंने रूट टू को मान लिया ए बाई बी, फिर मैंने किया स्क्वेयरिंग बोथ द साइड्स, तो रूट टू का स्क्वेयर हो गया। अब सबको पता है यहाँ पे, सब लोग लास्ट ईयर इरेशनल्स पे ऑपरेशंस करके आए हैं, तो रूट टू का जो स्क्वेयर होता है वो कितना होता है, रूट टू का स्क्वेयर होता है टू, ठीक है? ए बाई बी का स्क्वेयर कितना होता है, ए बाई बी का स्क्वेयर होता है ए स्क्वेयर बाई बी स्क्वेयर, तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू टाइम्स बी स्क्वायर। ए स्क्वायर की वैल्यू है टू टाइम्स बी स्क्वायर। मैंने क्या किया, बी स्क्वायर को वो साइड शिफ्ट कर दिया। तो ये देख के मैंने बोला कि ए स्क्वायर इज अ मल्टीपल ऑफ टू, ए स्क्वायर टू का मल्टीपल है। और मैंने फंडामेंटल थियरम ऑफ एरिथमेटिक में बताया था कि अगर ए स्क्वायर टू का मल्टीपल है तो ए भी टू का मल्टीपल होगा, ठीक है? और इसके बाद सबसे कंफ्यूजिंग स्टेप, जहां पे बहुत बच्चों को डाउट आता है कि ये क्या किया आपने, लेट ए बी एनी अदर नंबर विच इज मल्टीपल ऑफ टू, और लेट ए बी एनी अदर मल्टीपल ऑफ टू विच इज इक्वल टू टू सी। मैंने ए को, क्योंकि ए टू का मल्टीपल है, ए एक इवन नंबर है, तो मैंने ए को टू टाइम्स अनदर नंबर लिखा। जैसे मैं, अगर मेरा ए सिक्स है तो सिक्स को मैं लिख सकता हूँ टू टाइम्स थ्री, अगर मेरा ए फोर्टीन है, फोर्टीन को मैं लिख सकता हूँ टू टाइम्स सेवन, वैसे ही मैंने मेरे ए को टू टाइम्स अनदर नंबर लिखा, दैट इज टू टाइम्स सी। मैंने ए को लिखा टू टाइम्स सी, सो ए इज इक्वल टू टू सी हो गया। क्या हो गया, ए इज इक्वल टू टू सी। अच्छा, अब मैं क्या करूँगा, ए इज इक्वल टू टू सी की वैल्यू, यहाँ पे मैंने एक मिस्टेक किया है वो मैं करेक्ट कर रहा हूँ। ए इज इक्वल टू, कौन सी वैल्यू मुझे सब्सटीट्यूट करनी है, टू सी। ए इज इक्वल टू टू सी की वैल्यू मैं सब्सटीट्यूट करूँगा, इफ़ यू सी क्लियरली, ए इज इक्वल टू टू सी की वैल्यू मैं सब्सटीट्यूट करूंगा इस इक्वेशन में, दैट इज इक्वेशन नंबर वन में, ठीक है? तो टू बी स्क्वायर की जगह मैंने टू बी स्क्वायर ही लिखा है, लेकिन ए स्क्वायर की जगह टू सी द होल स्क्वायर लिख दिया, ठीक है? किसी को डाउट है प्लीज पूछो, मेरा परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। कहीं भी कुछ लग रहा है ऐसा कि ये नहीं समझ में आया तो पूछो बिंदास, ठीक है? फिर मैंने आगे इसको सॉल्व किया, मैं बोलते जा रहा हूँ आगे, अगर डाउट है तो पूछ सकते हो, ठीक है? टू बी स्क्वायर इज इक्वल टू, टू बी स्क्वायर इज इक्वल टू टू सी का पूरा स्क्वायर कर दिया, टू का स्क्वायर फोर, सी का स्क्वायर सी स्क्वायर। अब मैंने टू को वो साइड डिवाइड कर दिया तो मुझे बी स्क्वायर की वैल्यू मिली टू सी स्क्वायर, ठीक है? बी स्क्वायर की वैल्यू टू सी स्क्वायर मिली। अब बी स्क्वायर टू का मल्टीपल हो गया, क्यों, क्योंकि बी स्क्वायर इज टू टाइम्स समथिंग। तो अगर बी स्क्वायर टू का मल्टीपल है तो बी भी टू का मल्टीपल होना ही चाहिए, मतलब ए और बी दोनों टू के मल्टीपल है, निकले ये ए और बी दोनों टू के मल्टीपल निकले, मतलब ए और बी दोनों का एक कॉमन फैक्टर है जो टू है। बट ये तो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है हमारे अजम्पशन से, हमारा अजम्पशन था कि ए और बी को प्राइम है, तो इसका मतलब है ए और बी को प्राइम नहीं है, उनका एक कॉमन फैक्टर है, और कॉमन फैक्टर क्या है, कॉमन फैक्टर है टू, ठीक है? सो ए बाई बी इज नॉट रैशनल, ए बाई बी इज इरेशनल, दैट मीन्स रूट टू इज ऑल्सो इरेशनल, ये मैंने प्रूव कर दिया। सो दिस इज द मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन फॉर प्रूविंग दैट रूट टू इज इरेशनल। वी कैन अप्लाई दिस मेथड ऑन एनी अदर नंबर, एनी अदर नंबर। तुम रूट टू को क्या, रूट थ्री, रूट फाइव, रूट सेवन, रूट एट, रूट इलेवन, किसी को भी इरेशनल प्रूव कर सकते हो,
सिर्फ तुम्हें एक ट्वीक करना पड़ेगा. आई एम गोइंग टू टीच यू दैट एंड दैट इज नथिंग, दैट इज जस्ट अ स्मॉल ट्वीक. यू डू दैट, इट्स डन. तुम्हें सिर्फ इसको समझ लेना है एक बार, रट्टा मार लेना है. मेरा तो रट्टा हो गया है, मैं तो बिना देख के लिखता हूँ ये. क्यों? क्योंकि बहुत टाइम किया ना इसके लिए, हो गया. तुम्हें भी यही करना है. सी, दैट इज़ द बेस्ट वे. जब ऐसी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें तुम सीखते हो ना, उसको तीन चार बार ऐसे ही लिख दोगे प्रैक्टिस के लिए, हो जाएगा माइंड में अंदर, वो प्रिंट हो जाएगा. ठीक है? सो डोंट वरी कि ये मैं कैसे याद करूँगी या करूँगा या ये कैसे होगा, ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है. दिस इज़ कॉम्प्लिकेटेड जस्ट फॉर द फर्स्ट टाइम. वंस यू डू इट ओवर एंड ओवर अगेन, इट इज़ वेरी सिंपल. ठीक है? सो लेट मी टेक यू वन स्टेप फर्दर एंड शो यू दैट हाउ यू कैन प्रूव दैट रूट फाइव इज इरैशनल और रूट सेवन इज इरैशनल. हमारा क्वेश्चन था प्रूव दैट रूट सेवन इज इरैशनल. ओके, लेट मी प्रूव दैट. और मैं ये करूंगा तुम्हारी हेल्प लेके. सबसे पहले मुझे हेल्प चाहिए मानस की. मानस, आर यू देयर? पहला स्टेप मैं क्या लिखूंगा मानस? सर, फर्स्ट स्टेप होगा कि लेट अस सपोज दैट मतलब कि रूट सेवन इज रैशनल. ठीक है? सो रूट सेवन विल बी इक्वल टू मानस. रूट सेवन कैन बी रिटन एज a by b where a and b are both co-prime integers and b is not equal to 0. Very good, very good. देखो सब कुछ सेम है. जहाँ पे वहाँ पे 2 लिखना था वहाँ पे 7 लिख रहा हूँ मैं. कुछ फर्क नहीं है, पूरा सेम है. 2 को हटा के सिर्फ 7 डालना है. a and b are co-prime integers and b is not equal to 0. z integer का सिंबल होता है, if you know. ठीक है? नेक्स्ट मुझे बताएंगे, कौन बताएगा? बताओ तुम लोग. यू गाइस कम अप, वॉलंटियर. वेरी गुड, स्क्वेरिंग बोथ साइड्स. तो स्क्वेरिंग बोथ साइड्स यहाँ पे लिखता हूँ मैं. स्क्वेरिंग बोथ साइड्स क्या मिलेगा मुझे कृष्णा? हाँ, रूट सेवन का स्क्वायर सेवन में डायरेक्ट लिख देता हूँ. और ए बाई बी का स्क्वायर ए स्क्वायर बाई बी. ठीक है? अच्छा, अब बताओ नेक्स्ट कृष्णा. ओके, फिर नीचे क्या लिखूँ मैं? हाँ सही है, एज. वेरी गुड, यहाँ तक कृष्णा बहुत बढ़िया जा रहा है. हम लोग किसी और को पूछते हैं जो लोग साइलेंट है. कम ऑन गाइस, वॉलंटियर, कौन बोलेगा आगे? यस अर्पिता. वेरी गुड, देयरफॉर ए इज ऑल्सो अ मल्टीपल ऑफ सेवन. टू सी नहीं, सेवन सी. सेवन सी, हाँ. जहाँ जहाँ, हाँ, जहाँ जहाँ सेवन है उसको हटा के, जहाँ जहाँ टू है उसको हटा के सेवन डालना है अपने को. ठीक है? देयरफॉर लेट लेट ए इज इक्वल टू सेवन सी. ओके, वन सेकेंड. सेवन बी स्क्वायर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा ये? वेरी गुड. अब मैं किसी और को चांस देना चाहता हूँ. एनीबडी एल्स हु वांट्स टू वॉलंटियर? देखो कितना इजी हो रहा है पूरा कॉन्सेप्ट. तुम लोग कर रहे हो ये, मैं नहीं कर रहा हूँ. नेक्स्ट, हु इज दिस? यस प्लीज निहारिका. Therefore, b square is equal to इसको डिवाइड कर देंगे ना. क्या आएगा यहां पे बताओ. So, b square is equal
ठीक है, नीचे स्टेटमेंट बताओ। Therefore, b squared is a multiple of 7. ओके, नीचे का नेक्स्ट स्टेटमेंट। b must also be a multiple of 7. ओके, नेक्स्ट स्टेटमेंट निहारिका। a and b both are multiples of 7. ओके, एंड नेक्स्ट। देयरफॉर ए एंड बी बोथ हैव अ कॉमन फैक्टर दैट इज 7. यस, वेरी गुड, नेक्स्ट। व्हिच कॉन्ट्राडिक्ट्स आर द अजम्पशन दैट ए एंड बी आर बोथ ट्राइंगल। व्हिच कॉन्ट्राडिक्ट्स आर अजम्पशन दैट ए एंड बी आर को प्राइम, देयरफॉर ए बाय बी इज नॉट इरेशनल, देयरफॉर रूट 7 इज सही है। पूरा लिख दिया तुमने, लिखा तुम लोगों ने, लिखा मैंने, कुछ नहीं किया मैंने, सिर्फ एक बार समझाया, दूसरी बार रिपीट किया एंड तीसरी बार तुम लोगों ने खुद लिखा। मतलब किसी भी नंबर को इरेशनल प्रूव करने के लिए यही स्टेप्स है। सिर्फ तुम्हें वो जो रूट टू किया था ना, तो जहां पे टू लिखा था उसकी जगह ये नया नंबर डाल देना है एंड उसके हिसाब से सारे कैलकुलेशन करना है। स्टेटमेंट्स एज इट इज सेम रहेंगे, कुछ भी फर्क नहीं है, ठीक है। सो ये सी, दिस टुक अ लॉट ऑफ टाइम बिकॉज आई हैड टू एक्सप्लेन यू को प्राइम क्या होता है, देन आई हैड टू एक्सप्लेन यू रैशनल नंबर स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे आता है, देन आई हैड टू एक्सप्लेन यू फंडामेंटल थियरम ऑफ एरिथमेटिक कि भाई एक नंबर अगर ए स्क्वायर को डिवाइड करता है तो ए को भी डिवाइड करेगा। तो ये सब बेसिक्स बताते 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 हम लोग यहाँ पे पहुँचे। बट नाउ इफ यू लुक बैक वॉट यू हैव स्केल्ड, वॉट यू हैव कवर्ड इज नथिंग, बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं है ये तो इरेशनल प्रूव करना। किसी को डाउट है इसमें? सबको समझ में आया ये? ओके ग्रेट। प्रणव, यस सर, तुला समझला का? यस। तुझा कैम का ऑन नहीं? बट तुला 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 सगळं कळतं का? मी काय बोलतं बोलते बोलता बोलतो? हो सर म्हण ना मराठीत, मराठीत गोष्टी करायची। मला येते मराठी, मला संपूर्णपणे येते, घाबरायचं नाही बाळा। बाळा हो, बाळा लेट्स गो, बाळा यो, बाळा ऑलराइट, बाळा कम ऑन, लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। दिस इज मच मोर सिंपलर। देखो आज हम लोग ये पार्ट खत्म करेंगे, ठीक है। मुझे पता है 7 o'clock बजने में 5 मिनट है और फिर से वो टाइम आ चुका है दिन का जब लेक्चर आधा घंटा आगे खींचने वाला है, बट मैं प्रॉमिस करता हूँ नहीं खींचेगा। 15 मिनट में हम ख़त्म हो जाएंगे, मतलब हम ख़त्म कर देंगे 15 मिनट में, हम लोग सब कुछ ख़त्म कर देंगे। यू वॉन्ट टू कम से हाई? कम। हेलो एवरीवन, दिस इज माय सन रुजान, से हाय रुजान, से हाय, से हाय। ओके 15 मिनट, दैट्स ऑल आई नीड फ्रॉम यू। शो दैट 7 - √5 इज इरेशनल गिवन दैट √5 इज इरेशनल, ठीक है। बहुत ईजी है ये, हमको पता है √5 इरेशनल है, हमको प्रूव करना है 7 - √5 इरेशनल है।
ठीक है। सो कैसे करना है देखो, लिख लेना अच्छे से, लेट 7 माइनस रूट 5 बी अ रैशनल नंबर, ठीक है। मतलब मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन हम लोग यूज करने वाले हैं। लेट 7 माइनस रूट 5 बी अ रैशनल नंबर एक्स, यहां पे मैं रैशनल नंबर ले रहा हूं एक्स, याद रखना। तो वो को प्राइम वो प्राइम वाले झंझट में नहीं पड़ना अपने को, फटाफट कर देना इसको खत्म। लेट 7 माइनस रूट 5 बी अ रैशनल नंबर एक्स, देयरफॉर 7 माइनस रूट 5 इज इक्वल टू एक्स, मैं लिख सकता हूं, ठीक है। रैशनल मान लिया मैंने, अज्यूम कर लिया है। देयरफॉर 7 माइनस रूट 5 द होल स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, क्या किया मैंने, स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स। ऐसे तुम स्टेटमेंट साइड में भी लिख सकते हो, ठीक है। 7 माइनस रूट 5 द होल स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, ध्यान से देखना। अब इसको मुझे एक्सपांड करना है, आई एम गोइंग टू यूज ए माइनस बी द होल स्क्वायर एज द आइडेंटिटी। सो ए माइनस बी द होल स्क्वायर अगर मैं यूज करूंगा, दिस इज 7 स्क्वायर माइनस 2 इंटू 7 इंटू रूट 5 प्लस रूट 5 का स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। 7 स्क्वायर 49 माइनस 14 रूट 5 प्लस 5 इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर। किसी को इसमें डाउट तो नहीं है ना, मैंने सिर्फ एक्सपांड किया है इसको। 49 प्लस 5 इज 54 माइनस 14 रूट 5 इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ देखो, 54 माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 14 रूट 5। मैंने क्या किया, 14 रूट 5 को साइड राइट साइड में शिफ्ट कर दिया और एक्स स्क्वायर को लेफ्ट साइड में। अब देखो 54 माइनस एक्स स्क्वायर बाय 14 इज इक्वल टू रूट 5, ठीक है। अब ध्यान से देखना, हियर 54 माइनस एक्स स्क्वायर बाय 14 इज रैशनल। क्यों 54 माइनस एक्स स्क्वायर बाय 14 रैशनल है? देखो मैं बताता हूं लॉजिक, दो रैशनल नंबर का सब्ट्रैक्शन हमेशा रैशनल होता है, दैट इज द क्लोजर प्रॉपर्टी ऑफ सब्ट्रैक्शन ऑफ रैशनल नंबर। अच्छा ये रैशनल हो गया पूरा न्यूमरेटर, न्यूमरेटर रैशनल है, डिनोमिनेटर भी रैशनल है, दो रैशनल नंबर का डिविजन हमेशा रैशनल नंबर होता है, गिवन दैट द डिनोमिनेटर इज नॉट जीरो, दैट मीन्स क्लोजर प्रॉपर्टी फॉर डिविजन। मतलब ये पूरा एक रैशनल नंबर है, ये मैंने प्रूव किया दैट दिस इज अ रैशनल नंबर, ओके। बट रूट 5 इज इरैशनल। रूट 5 क्यों इरैशनल है, ये तो दिया था गिवन, याद है तुम्हें क्वेश्चन में ही बोला था गिवन दैट रूट 5 इज इरैशनल। देयरफॉर अ रैशनल एंड एन इरैशनल नंबर कैन नेवर बी इक्वल। एक रैशनल और एक इरैशनल नंबर कभी इक्वल नहीं हो सकते, याद रखना, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन हो गया। देयरफॉर इट कॉन्ट्राडिक्ट्स आर अजम्पशन, इट कॉन्ट्राडिक्ट्स आर अजम्पशन दैट 7 माइनस रूट 5 इज अ रैशनल नंबर। ये हमारे कॉन्ट्राडिक्शन है हमारे अजम्पशन के साथ कि 7 माइनस रूट 5 एक रैशनल नंबर है। देयरफॉर 7 माइनस रूट 5 इज इरैशनल। 7 माइनस रूट 5 क्या है, इरैशनल है, ठीक है। सो दिस इज हाउ यू प्रूव दैट अ नंबर इज नंबर लाइक दिस 7 माइनस रूट 5 इज इरैशनल। अब यहां पे तुम बोलोगे इतना छोटा भी नहीं है ये, इतना सिंपल सिंपल है ये, छोटा नहीं है, इट इज लिटिल लेंदी, बट तुम्हें इतने स्टेटमेंट तो लिखने ही पड़ेंगे, ठीक है, इतने स्टेटमेंट तुम्हें लिखने ही पड़ेंगे। नोट इट डाउन एवरीवन,
If yes, then please say yes, sir, so I can go ahead. Yes, sir. देखो यहाँ पे आंसर क्या दिया है, मतलब ये क्या है, ये व्हाट इज दिस. ये लोग बोल रहे हैं रूट फाइव इरेशनल है, सेवन माइनस रूट फाइव इरेशनल, बिकॉज रैशनल माइनस इरेशनल इज ऑलवेज इरेशनल. दैट्स द आंसर. बट यू डोंट डू दिस मेथड. ओके, ये मेथड करोगे तुम्हारी स्कूल टीचर मार्क्स काट देगी. अपने को रिस्क लेना नहीं है, क्योंकि जो भी है स्कूल के मार्क्स है, बाकी तो बोर्ड का तो कोई भरोसा नहीं है आजकल, तुम्हें तो पता ही है ये बात. बोर्ड्स तो कभी भी उड़ सकते हैं, स्कूल के ही एग्जाम है. यस, या श्योर आंसर. सो कांटेक्ट इज लाइक थोड़ा शॉर्टकट हो जाएगा, थोड़ा शॉर्टकट हो जाएगा. ये कर सकते हैं लेकिन नहीं है, सही नहीं, मार्क्स नहीं मिलेंगे. थोड़ा स्कूल के टीचर थोड़े रिजिड होते हैं, उनकी नीड्स को सेटिस्फाई करना बहुत ज़रूरी है अपने को. सो वी हैव टू गो अकॉर्डिंग टू द एक्चुअल प्रिस्क्राइब्ड मेथड बाय एनसीईआरटी, एंड आई थिंक दिस इज वैलिड, दिस विल बी वैलिड, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा. या सो यस. ठीक है, इसमें भी ऐसा ही करना है. रूट टू इरेशनल बोला है, 5 प्लस 3 रूट टू को इरेशनल प्रूव करना है. सो यू विल टेक 5 प्लस 3 रूट टू इज इक्वल टू एक्स, फिर स्क्वेयरिंग बोथ द साइड, और फिर जैसे पहले किया था एग्जैक्टली वैसे रूट टू को सिंगल आउट कर दो, तो रूट टू इज इक्वल टू रैशनल नंबर आएगा, विच इज़ नॉट पॉसिबल, कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगा, एंड देन यू प्रूव इट. सो दिस इज सिमिलर टू दैट, आई एम जस्ट गोइंग अहेड. ओके, दिस इज वन क्वेश्चन आई जस्ट वॉन्ट टू मैंशन दिस. इस क्वेश्चन में बोला शो दैट देर एग्जिस्ट नो रैशनल नंबर हू स्क्वेयर इज 5. इसका क्या मतलब है पता है, कि 5 किसी का स्क्वेयर नहीं है. इसका मतलब क्या है पता है, 5 का स्क्वेयर रूट नहीं होता. 5 किसी का स्क्वेयर नहीं है, मतलब 5 का स्क्वेयर रूट नहीं होता, मतलब रूट 5 डज नॉट एग्जिस्ट. तो तुम्हें यही प्रूव करना है कि रूट 5 इज इरेशनल. और ये कैसे प्रूव करोगे तुम, जो हमने ए बाई बी वाली मेथड की थी, कोप्राइम वाली, उससे. सो ये घुमा फिरा के दिया है क्वेश्चन, क्वेश्चन इज ट्विस्टेड. बोला है कि शो दैट देर एग्जिस्ट नो रैशनल नंबर हू स्क्वेयर इज 5. दे जस्ट वॉन्ट टू प्रूव दैट रूट 5 इज इरेशनल, नथिंग एल्स. सेम थिंग, एंड दैट्स इट, दैट इज योर एंड ऑफ दिस एक्सरसाइज. ठीक है, अरे यार अभी सिर्फ 7:04 हो रहा है यार, आई कैनॉट लीव यू गाइस, लेट्स फिनिश द चैप्टर, द लास्ट पार्ट. इट इज सो इजी, यू हैव डन इट इन क्लास 9th. यू नो व्हाट, विदाउट एक्चुअली डिवाइडिंग यू हैव टू से दैट वेदर दिस द गिवन नंबर्स हैव टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन. यू रिमेंबर दिस फ्रॉम क्लास 9th? टर्मिनेटिंग एंड नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन जस्ट बाय ऑब्जर्विंग द डिनोमिनेटर. अगर डिनोमिनेटर के फैक्टर्स में 2 और 5 ही है सिर्फ प्राइम फैक्टर्स में, तो वो टर्मिनेटिंग होगा. लेकिन अगर 2 या 5 के अलावा कोई तीसरा नंबर है तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होगा. कैन यू प्लीज ऑन द लाइट. वेट, लेट मी शो वन क्वेश्चन. यार ऐसा मैं इतना भी बुरा आदमी नहीं हूं मैं. आस्क मम्मा ना, शी विल ऑन इट. ओके, वेट. देखो, रिमेंबर वन थिंग, इफ डिनोमिनेटर ऑफ ये नोट कर लो, इफ डिनोमिनेटर ऑफ अ रैशनल नंबर, ठीक है,
has its prime factors if denominator of a rational number has its prime factors of the form 2 raised to m or 5 raised to n or 2 raised to m times 5 raised to n, then that rational number has terminating decimal expansion. ठीक है, अगर डिनोमिनेटर किसी भी रैशनल नंबर के डिनोमिनेटर के प्राइम फैक्टर या सिर्फ 2 के फॉर्म में है, या तो सिर्फ 5 के फॉर्म में, या तो सिर्फ 2 और 5 के फॉर्म में है, तो उसका जो डेसिमल एक्सपांशन होगा वो टर्मिनेटिंग होगा. ये क्लास 9th का कॉन्सेप्ट है कि नहीं? ठीक है, अदरवाइज मतलब अगर इन तीनों फॉर्म में नहीं है, मतलब और कोई तीसरा नंबर भी है 2 और 5 के अलावा, अदरवाइज इट हैज अ नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग डेसिमल एक्सपांशन. अगर डिनोमिनेटर के प्राइम फैक्टर्स 2 या 5 के अलावा कोई भी और नंबर हुआ डिनोमिनेटर के प्राइम फैक्टर्स में किसी भी रैशनल नंबर के, तो वो रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपांशन नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, फर्स्ट वन, 75 के प्राइम फैक्टर्स क्या है? 3 into 5 into 5. अब यहां पे 5 तो है लेकिन एक अनवांटेड नंबर भी है 3. 3 नहीं होना चाहिए क्योंकि टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन के लिए सिर्फ 2 और 5 का कॉम्बिनेशन, या सिर्फ अकेला 2 या सिर्फ अकेले 5 चाहिए. यहां पे 3 भी है. सो 7/75 का डेसिमल एक्सपांशन कैसा होगा? नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग. ठीक है, देख के ही पता चल जाता है. डिवाइड मत कर लेना पागल की तरह गलती से भी. डिवाइड करने की कोई जरूरत नहीं है यहां पे, सिर्फ डिनोमिनेटर के प्राइम फैक्टर्स देखना है. 50 के प्राइम फैक्टर्स बताओ. 5 into 2 into 5 into 5, ऐसे भी तो बोल सकते हैं. सो टेल मी, इट हैज अ टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन और नॉन टर्मिनेटिंग? टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग, ऑफ कोर्स टर्मिनेटिंग. ठीक है, वैसे तुम ये सारे ट्राई कर सकते हो. व्हाट अबाउट द लास्ट वन, बिकॉज दैट सीम्स इंटरेस्टिंग. नॉन टर्मिनेटिंग देख के ही समझ में आता है क्योंकि 7 है इसमें. 7 raised to 5, 7 इज अनवांटेड. ठीक है, तो यही टाइप के क्वेश्चन है सारे. हाँ, ये वाला एक करते हैं. मुझे बताओ, ये रैशनल है या इरैशनल? पहला वाला नंबर. वेरी गुड. रैशनल क्यों है ये बेटा? Because its decimal expansion is terminating and it has to be rational, right? Okay. Now, can you tell me के इसमें जो denominator होगा, इस number का rational form जो होगा a by b जो भी होगा, उसके denominator के prime factors का format क्या होगा? How will be the prime factors of this number's denominator? Sir, 5 and 2. 2 raised to m into 5 raised to n होगा. क्या बोलोगे तुम? Either 2 raised to m or 5 raised to n or the combination of 2 and 5. ठीक है? You can just see the number and say. Okay, what about the second number? Is it rational or irrational? Sir, irrational. Very good. Why is it irrational? हाँ, रिकरिंग नहीं है, नॉन रिकरिंग है. क्योंकि ये 1 to 0 है, फिर 1 to 00, फिर 1 to 000, फिर 1 to 40, मतलब ये नॉन रिकरिंग है और नॉन टर्मिनेटिंग दोनों है. तो ये इरैशनल नंबर है.
What about the third number? Is it rational or irrational? Rational. It is a rational number. Very good. But what about the factors of denominator? B के factors के बारे में क्या बोलोगे तुम? Sir, I think it's not in the form of. Yes. There will be an extra number with 2 raised to m into 5 raised to. Yes, n. Exactly. So basically, not in the form of 2 raised to n. 2 raised to m into 5 raised to n or 2 raised to m into 5 raised to n. It is not in this form because it is recurring. And what about the last number? Dominating. Yes, and its denominator will be of this form, right? Correct? We are done. We are done with the chapter. Congratulations everyone. And it is just 7:11. 7:11 हुई है और हमारा चैप्टर खत्म हो चुका है. वी आर डन विद फर्स्ट चैप्टर ऑफ मैथ्स एंड यू आर ऑल एलिजिबल फॉर द इट्स टेस्ट. टेस्ट शुरू होने का टाइम आ चुका है, बट इतना जल्दी नहीं. मैं बताऊंगा कब होगा, डेट बताऊंगा, टाइम बताऊंगा, सब बताऊंगा. शेड्यूल ऑलरेडी दिया है तुम्हें, बट मैं अनाउंस करूँगा फॉर्मली, ठीक है? सो लिसन, चैप्टर पूरा हो चुका है. दो एक्सरसाइज करनी है तुम्हें. कितनी? दो. D और E, 1D 1E, बस खत्म, ठीक है? फिजिक्स का मैंने अभी तक कोई होमवर्क नहीं दिया, वो भी मैं होमवर्क दूंगा. तो आज मैं तुम्हें दो होमवर्क देने वाला हूँ, एक मैथ्स का और एक फिजिक्स का. संडे मैं क्लास लेने वाला हूँ, उसमें जो भी तुम्हारे डाउट्स हैं वो मैं क्लियर करूँगा. ऑल दो मुझे लगता है कि डाउट नहीं आने चाहिए, ज़्यादा डाउट नहीं होंगे. यूक्लिड्स डिविजन लेमा वाला हालत नहीं होगा इस संडे, क्योंकि उसमें कुछ ज़्यादा ही डाउट्स थे, ठीक है? तो इसीलिए, क्योंकि हम थोड़ा पीछे चल रहे हैं, दूसरी बैच थोड़ा हमसे आगे निकल चुकी है फिजिक्स में. फिजिक्स का एक थर्ड वीडियो मैं देने वाला हूँ, रेजिस्टेंस का, जो तुम लोग सब मांग रहे थे मेरे से. सर कहाँ हैं, हम लोग मर रहे हैं देखने के लिए, रेजिस्टेंस का वीडियो दे दो ना सर, प्लीज़, हमको देखना है, प्रिपेयर करना है. तो मैं दूंगा आज, डोंट वरी, मैं दे दूंगा, भरोसा रखो मेरे पे. किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है देखने का, बट फिर भी वी हैव टू क्रिएट दैट, ठीक है? सो सर, एसएनटी का सबमिशन संडे की क्लास से पहले है? एग्जैक्टली, सैटरडे इज द डे ऑफ सबमिशन, ठीक है? सैटरडे तुम्हें सबमिट करना है. बोथ द एक्सरसाइजेस टुगेदर. सॉरी, बोथ द एक्सरसाइजेस भी टुगेदर हैव टू सबमिट. ऑफ कोर्स, दे आर बोथ वेरी स्मॉल एक्सरसाइजेस, ठीक है? एंड अलोंग विद दैट यू टू सबमिट फिजिक्स का पार्ट ए एंड बी का एक्सरसाइज ऑल्सो, जो मैं देने वाला हूँ आज, ठीक है? वो भी बहुत छोटा है, दैट इज ऑल्सो वेरी स्मॉल. तो बाय संडे यू विल बी डन विथ मैथ्स एंड फिजिक्स का दो पार्ट का एक्सरसाइज एंड डाउट सॉल्विंग. एंड ऑल्सो यू विल बी गिविंग मी द क्विज ऑफ द थर्ड पार्ट, विच इज रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टिविटी, ठीक है? सो वी आर गोइंग वेरी गुड विथ आर सिलेबस. आई थिंक आफ्टर फिजिक्स आई वॉन्ट टू स्टार्ट विथ केमिस्ट्री ऑल्सो, बट फिजिक्स लंबा चैप्टर है, इट्स अ ह्यूज चैप्टर, ठीक है? जहां पे हम 50% पहुंचने वाले हैं बहुत जल्दी. तो प्लीज फॉलो द इंस्ट्रक्शंस गिवन इन द ग्रुप एंड डू द होमवर्क, प्रिपेयर फॉर क्विज फ्रॉम द गिवन वीडियो लेक्चर. दैट इज माय मैसेज टू यू. एंड नाउ यू कैन एंजॉय योर लाइफ बिकॉज दिस क्लास इज ओवर. एंजॉय, जो करना है करो, सिर्फ घर से बाहर मत जाना. यस प्लीज. So you told that you will be taking an extra class for light chapter. Yeah, I'm going to. I want to take extra class. Tell me when. Saturday. Saturday sounds good. So good. On Saturday we'll be having English test. Yeah, you will be. But. Sir, Sunday about that. Doubt solving ke baad. अरे भाई. इंसान हूँ भाई, संडे मेरे को चाहिए भाई, ऐसा मत कर.